ऐसी वीडियो को आपने कभी नहीं देखी होगी। इस वीडियो में यह लड़की किसी फल के छिलके को मोबाइल के सामने रखकर कुछ ऐसा कर दिखाती है जिससे कि ऐसा लग रहा है कि मानो उसने छिलके की नाव बना ली हो। गजब। और दूसरी वीडियो में एक छोटी सी बच्ची मोबाइल के सामने कुछ ऐसा कर दिखाती है जिससे कि ऐसा लग रहा है कि वह कैंडी पर चल रही है। और आखिरी वीडियो ये लड़की मोबाइल के सामने रख कुछ ऐसा कर दिखाती है जिससे कि ऐसा लग रहा है इसका फाइनल रिजल्ट देखने से पहले। यदि आप अपनी माँ से सच्चा प्यार करते हैं तो इस वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर। बड़ी पानी की बोतल को